स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे एक और बार। और बहुत दिनों के बाद हम आज वीकेंड राइड पे निकले हैं और बहुत दिनों के बाद वीडियो आना चालू हो गया है। हम दोनों को वर्कलोड बहुत था, इसीलिए वीडियोस बनाने में टाइम नहीं मिल रहा था। आई एम वेरी सॉरी अबाउट दैट। लेकिन अब से वीडियोस वीकेंड राइड्स चालू होने वाली है, क्योंकि अभी मॉनसून भी आने वाला है। तो आपको पता है महाराष्ट्र में मॉनसून बहुत ही सुंदर होता है, एक अलग ही महाराष्ट्र होता है। तो हम इस बार मॉनसून में आसपास महाराष्ट्र के प्लेसेस एक्सप्लोर करने वाले हैं और ऐसी एक आध जगह हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं जो बहुत ही अभी मतलब वीकेंड बाइकिंग ग्रुप में बहुत ही फेमस होने लगी है। वीडियो के थंबनेल से आपको आइडिया आ ही होगा कि हम जा रहे हैं द फेमस मिसिंग लिंक स्पॉट। तो हमें यहाँ से मिसिंग लिंक स्पॉट कुछ अराउंड 75 किलोमीटर्स दिखा रहा है और जर्नी का टाइम हमें दिखा रहा है 2 आवर्स। तो अभी बजे है 3:30 और हमको पहुँचते पहुँचते लगभग 5:30 होने वाले हैं, इफ़ ट्रैफिक नहीं लगी तो फिलहाल मैं हूँ अभी मुड़ा रोड पे, जो अभी मैं यहाँ से थोड़ी देर में राइट टर्न लेके खड़की जो ओल्ड पुणे मुंबई हाईवे है ना, वहाँ पे लगने वाला हूँ। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कहाँ से इस लिंक तक पहुँच सकते हैं, इस लिंक का व्यू जो है वो कहाँ से कैसे पहुँच सकते हैं, इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। और अगर आप प्लान कर रहे हो अगले वीकेंड या अपने दोस्तों के साथ ये मिसिंग लिंक का व्यू देखने के लिए, तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा ये वीडियो छोड़ना मत। यहाँ पे कुछ रोड का काम चालू है, इसीलिए लगा कि रोड बंद है, लेकिन कोई बात नहीं, हम जा रहे हैं अभी आगे। तो आप सफ़र का मज़ा लो भाई, क्योंकि बहुत दिनों बाद मैं हम दोनों व्लॉगिंग कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया, हमको वर्कलोड बहुत ही था एंड हमको टाइम भी नहीं मिल रहा था। हम डिसाइड कर रहे थे कि चलो कुछ शूट करते, लेकिन कुछ ना कुछ आन पड़ता था एंड इट वाज अ प्रायोरिटी वर्क। तो दैट इज़ वाई वी डिडंट गेट दैट मच ऑफ टाइम। लेकिन अब वो कहते हैं ना, वक्त हमेशा चला जाता है, बीतता है, गुज़र जाता है। तो ये वक्त भी हमारा गुज़र गया। अभी व्लॉगिंग का टाइम आ गया है भाई, व्लॉगिंग करने हैं अभी। तो फ़िलहाल मैं हूँ अभी एक खड़की का सिग्नल है, मतलब आगे से यहाँ से राइट से खड़की लेते हैं। तो अभी हम खड़की की ओर निकलने वाले हैं। आज का रूट तो हमारा वही ओल्ड मुंबई पुणे हाईवे से हमको जाना है लोनावला तक, और लोनावला सिटी से हमको जाना है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वहाँ पे ट्रैफिक मिलेगा हमें, लेकिन साथ साथ हमें ओल्ड पुणे मुंबई, न्यू पुणे मुंबई एक्सप्रेसवे का हमें नज़ारा भी मिलेगा। और वहाँ से हमको कहाँ से मुड़ना है, कौन सा रास्ता लेना है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और भाई आप अगर चैनल पे नए हो, जो न्यू व्यूवर्स है, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, तो भाई एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब की वजह से ना मुझे इतना अभी मोटिवेशन मिल रहा है कि क्या ही बताऊं। तो पुणे से हम लोग बाहर निकल चुके हैं और अभी आने वाला है देहू रोड का जंक्शन आने वाला है अभी। तो ये एक बहुत ही फेमस है राइडर्स मीटअप के लिए ये लोकेशन। और भाई क्या रोड है, अभी तक मस्त रोड है। और देख कुछ गाड़ियाँ इधर टेस्टिंग हो रही है।
आज मौसम थोड़ा क्लाउडी है, इसलिए थोड़ा धूप ज़्यादा नहीं है और ट्रैफिक भी बहुत है आज रास्ते पे, क्योंकि ऑफ कोर्स वीकेंड है। बहुत सारे ट्रैफिक है, देख सकते हो आप। मज़ा आ रहा है यार, राइड करने में बहुत ही मज़ा आ रहा है। तो अभी हम ऑलमोस्ट पहुंच चुके हैं कामशेत। यहाँ से कुछ 10-15 किलोमीटर की दूरी पर है और मज़ा आ रहा है भाई। बहुत सारे अभी मैं बाइकर्स देख रहा हूँ जो ऐसे इवनिंग वीकेंड राइड पे निकले हुए हैं। और यहाँ पे हमारी एक और हाईनेस चली गई भाई, तो भगा रहा है, पहुंचना होगा जल्दी उसे शायद। रामकृष्णा होटल में चाय पीने के लिए। तो मस्त ऐसा एक हमने चाय ब्रेक लिया और अभी हम हमारी जर्नी कंटिन्यू कर रहे हैं। बस 20 मिनट्स ही बाकी है। अच्छा होटल था रामकृष्णा, इसके रिव्यूज़ भी बहुत सारे हैं, 16,000 रिव्यूज़ है। सो अगर आप आते हो ना लोनावला में तो यहाँ पे डेफिनेटली ट्राई करना। थोड़ा एक्सपेंसिव साइड है लेकिन चलता है कभी एक बार। लेकिन आपको अगर बजट फ्रेंडली करना है तो ये यहाँ पे आसपास बहुत सारे ऐसे रेस्टोरेंट है जहाँ पे आप स्नैक्स या नाश्ता कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए ऊपर से ट्रेन जा रही है, न्यू पुणे बॉम्बे एक्सप्रेस वे ऊपर है। ये देखिए मस्त दिख रहा है ना, दो साइड पे ऐसे ब्रिज और नीचे से हमारा नाश्ता मस्त दिख रहा है, मस्त। यहाँ पे देख सकते हैं आप खंडाला लेक है। यहाँ की एंट्री अभी कहाँ से पता नहीं मुझे, देखते हैं। यहाँ पे कुछ तो होगा। ये देखिए अभी हम खंडाला लेक लोनावला में आ गए और ये देखिए आते ही यहाँ पे देखिए थोड़ा छोटा वाटरफॉल दिखा है। और आप यहाँ पे टिकट काउंटर है अगर आपको बोटिंग वोटिंग करनी है तो। और यहाँ पे लिखा है खंडाला लेक, आई लव खंडाला लेक। और यहाँ से आप देख सकते हो भाई मस्त ऐसा नज़ारा है। लोग वहाँ पे भी जाके बोटिंग कर रहे हैं। तो आपको पैडल बोट 15 मिनट के लिए 100 रुपये पर पर्सन, और जो साइकिल वाली है वो 200 रुपीज़ पर पर्सन 15 मिनट्स के लिए। खंडाला लेक बहुत ही अच्छा स्पॉट है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लोग थोड़े चिल कर रहे हैं और थोड़े लोग यहाँ पे बोटिंग भी कर रहे हैं। तो बहुत ही अच्छा स्पॉट है। हमने भी 10-15 मिनट्स थोड़ा रेस्ट लिया था। ओह हो क्या गाड़ी है, मर्सिडीज़ बेंज की V300। तो मैं ये कह रहा था कि अच्छा सा 10-15 मिनट स्पेंड करके हम लोग अभी जा रहे हैं आगे। जो अभी ये स्पॉट हम जा रहे हैं वो है मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे की मिसिंग लिंक का व्यू पॉइंट। और ये अब आजकल बहुत ट्रेंड में चल रहा है, बहुत सारे रील्स और वीडियोस में आपने देखा होगा। तो मैंने सोचा हम भी आज चले जाते हैं, वीकेंड है। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वहाँ पे भीड़ होगी या भीड़ हो सकती है। तो जल्द से जल्द मैं आगे बढ़ रहा हूँ और एक अच्छा सा स्पॉट लेके मस्त ऐसे नज़ारे कैप्चर करता हूँ। यस, होटल शौर्य, यहाँ से हमको अभी अंदर जाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए ये रास्ता आपको पकड़ना है। वहाँ पे बोर्ड लिखा था देखो, होटल शौर्य। सो वहाँ से लेना है आपको, लेफ्ट टर्न लेना है। इसका एग्जैक्ट लोकेशन मैं आपको एक तो स्क्रीनशॉट वीडियो में स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा। तो प्रॉपर रोड है, ऐसा कुछ ऑफ रोडिंग वगैरह कुछ भी नहीं है। और मैप पे भी आप देख सकते हो नीचे से हमारे वो मिसिंग लिंक का टनल है। ओ पुलिस
यहाँ पे पुलिस। तो प्लीज़ आप अगर इस जगह पे आ रहे हो, प्लीज़ डोंट लिटर एंड प्लीज़ डोंट ड्रिंक, क्योंकि आप अभी आपने देखा पीछे पुलिस की गाड़ी रहती है, मतलब यहाँ पे पहरा होता है। आप यहाँ पे नज़ारे का मज़ा लेने आते हो, मस्ती मौज नहीं। आप अगर आ रहे हो तो ट्राई टू कम इन डे टाइम। नाइट टाइम पे यहाँ पे बहुत ख़तरा हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी लाइट्स नहीं है और आसपास भी कुछ भी नहीं है। तो प्लीज़ आप उसका नोट कर लेना, क्योंकि जंगली जानवर यहाँ पे इनकी चहल पहल रहती है यहाँ पे। सो प्लीज़ टेक केयर ऑफ दैट। तो हम लोग अभी पहुँच गए हैं लोकेशन पे। थोड़े बाइक में आपको बंद कर देता हूँ इसके। वाह यार वाह, मज़ा आ रहा है यहाँ से देखने को, ये ब्रिज को। एक नंबर, वर्थ द ड्राइव। ये नहीं करना है आपको, ये व्यू का मज़ा लेना है। दूसरे स्पॉट पे आए हैं और यहाँ से भी भाई क्या नज़ारा है, बहुत ही अच्छा बिल्ड किया है ये। लेकिन भाई जो हमारी 2 घंटे की राइड थी ना, वो बहुत ही मज़ेदार थी। क्यों? मज़ा आ गया। तो अभी देखते हैं, हम लोग आगे जाते हैं और आगे देखते हैं कौन सा अच्छा और एक व्यू पॉइंट वगैरह है। तो नहीं तो हम और एक मैंने व्यू पॉइंट देख के रखा है, जहाँ से ये जो जा रहे हैं ना, तो वहाँ से वहाँ का व्यू पॉइंट मिलना है। हाँ, तो अभी हम लोग सेकंड व्यू पॉइंट पे आ चुके हैं और यहाँ से ना मतलब सनसेट बहुत ही अच्छा दिखता है। तो आई थिंक सनसेट आज 7 o'clock होने वाला है और मैं देख सकता हूँ यहाँ पे बहुत सारे बाइक्स भी आए हुए हैं। इसी के साथ ये आज का वीडियो हम यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करना, अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले व्लॉग में।